अस्सलाम वालेकुम पब्लिक। तो क्या हाल है, ठीक हो ना? जो भी भाई टिकटॉक से आए, ये जो भाई देख रहे हैं न्यू है, उनको अस्सलाम वालेकुम। और ये मेरी गेम है, ये आप देख सकते हैं। आपने ऐसे समझना कि मेरे पास जैसे गन्स अपग्रेडेड है, बहुत अच्छी गन्स है, फुल स्किने हैं। और आपको पता है कि जैसे मैं गरीब बंदा हूँ, बाइक का काम करता हूँ, टोटल 100-150 रुपया मुझे पे मिलती है दिन की। उन उसी में से मैंने गुजारा करना होता है। मैं पैकेज भी 100-250 वाला कराता हूँ, उसमें टोटल 7 GB होते हैं, इसलिए ज़्यादा वीडियो अपलोड नहीं कर सकता। भाई कह रहे थे यार आप बनाओ चैनल, हम आपको सपोर्ट करेंगे। तो ये फिर आप गेम देखिए अब मेरी कैसी है कैसी नहीं है। मुझे आपके लाइक और सपोर्ट की ज़रूरत है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो फिर आप सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। ये जैसे मैंने टिकटॉक पे बैग बताया था कि मैंने किस्तों पे ये मोबाइल लिया, आईफोन 7 प्लस। अभी बहुत मेहनत करके लिए मोबाइल। बाइक भी अपना मैंने बेच दिया और सिर्फ अब मेरे पास साइकिल होती है, तो उसी पे मैं वर्किंग जाता हूँ इधर उधर घर। Awesome. और इंशाल्लाह आगे भी वीडियो आती रहेगी। बस आप लाइक और सपोर्ट कीजिएगा, गरीब बंदे हैं। जज़ाकल्लाह। और ये आप गेम देखिए। अल्लाह हाफिज़। Orun Mansur kabartıyor. Bia muda wala. Awesome. तो कैसी लगी वीडियो? ये आप मर गए, आगे पीछे बंदे आ गए थे लेकिन फिर भी अच्छी होगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।